जिन महिलाओं की लंबाई उनके पति से कम होती है, उन महिलाओं का जीवन कैसे व्यतीत होता है, आइए जानते हैं। इससे पहले माता रानी, जो कोई भी आपके चरणों में लाइक और सब्सक्राइब समर्पित करें, उसके घर में कभी सुख, समृद्धि और वैभव की कमी नहीं होने देना। चलो जानते हैं। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन महिलाओं की लंबाई उनके पति से कम होती है, ऐसी महिला परम सौभाग्य प्राप्त करती है। ससुराल में ऐसी महिला मान सम्मान प्राप्त करती है। ऐसी महिलाएं पति को धनवान बनाती हैं। बोलो जय।